हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आईसी रिवॉल्व करना बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। आईसी को पेस्ट डाल करके, जो कि इसमें डाल रखा है मैंने पहले से ही, आराम से इसे चारों तरफ से ऐसे हीट देंगे। रिसोल्ड के लिए आईसी को गर्म करें और हल्का सा देखो, हल्का सा हिलाओगे ये देखो आईसी हिल करके अपनी जगह पर आ जाएगी। तो इसको हम बोलते हैं रिसोल्डिंग। और अगर कोई शॉर्टिंग है मोबाइल में तो इस तरीके से आप आईसी को रिसोल्ड कर सकते हो और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती तो आईसी को बाहर निकाल करके रिवॉल्व कैसे करते हैं, उसके लिए आईसी को बाहर निकालेंगे आप। देखिए ये आईसी को हमने बाहर निकाल लिया और आईसी जैसे आपने उतारी है उसी तरह से लगाएं, डायरेक्शन चेंज ना करें। अब इस आईसी में जो बॉल्स बनी हुई है, इसमें आप देखोगे तो कुछ बॉल्स मिली हुई है। देखो यहाँ आपको बॉल्स मिली हुई नज़र आ रही है। तो माइक्रो आयरन से आप बहुत आराम से एक एक बॉल्स को आप क्लीन करोगे और साफ़ करोगे। ये देखिए, ये आपको नज़र आ गई होगी। अभी मैं इसकी एक एक बॉल्स को क्लियर करता हूँ। माइक्रो आयरन लेंगे, आराम से आयरन में ये आ जाती है बॉल। अब देख सकते हो इसमें आपके बॉल्स क्लियर है सारी। अभी बॉल्स क्लियर है। जो जैसी इसमें शेप नज़र आ रही है, अगर आईसी इधर उधर गिर जाए तो आप इस आईसी को इसी डायरेक्शन में, जैसे ये इसका प्रिंट है, इसी डायरेक्शन में आप लगाओगे देख करके उसकी बॉल्स को। अभी तो हमने ये क्लीन करा है। अब हम इस आईसी को देखेंगे और इस आईसी की बॉल्स में भी, इसमें भी अगर बॉल्स मिली हुई हैं तो इस बॉल्स को भी हम क्लियर करेंगे। आईसी को चेक करें। आईसी की बॉल सारी ठीक है, कोई जॉइंट नहीं है, सब क्लियर है। ठीक है जी। अब जैसे देखो इसमें कहीं इस तरफ देखोगे, इस डायरेक्शन में देखोगे तो यहाँ आपको अलग नज़र आएगा। एक डॉट यहाँ अलग नज़र आ रहा है, यहाँ 2 पॉइंट नज़र आ रहे हैं, यहाँ 2 पॉइंट नज़र आ रहे हैं। तो इसी तरह से ही आप डायरेक्शन देख करके आप आईसी को लगा सकते हो। चलिए अब इस आईसी को हम रिसोल्व करते हैं। इस तरह से लिया और ये लगा दिया। और पेस्ट लगाना है आपको। पेस्ट लगा करके फिर आपको रिसोल्व करना है। पेस्ट में कंजूसी नहीं करनी है आपको।
और ये आईसी का काम बड़ी सावधानी से आपको करना पड़ेगा। इसमें टाइम भी लगता है और बहुत सावधानी से करना पड़ता है। अगर नहीं हुआ तो सेट पूरा डेड है आपका। लगाने के बाद हल्का सा हिलाओगे तो ये अपनी जगह पर आ जाएगी। ये देखिए इस वक्त आईसी हमारी पूरी तरीके से सेट हो गई। ये देखिए। ये आपकी प्रॉपरली तरीके से अच्छी तरीके से सेट हो गई। तो आप इस तरीके से अपने मोबाइल की आईसी को डिसोल्ड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको दोस्तों अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।